Good morning, smart and lovely kids. How are you? I hope you all are fit and fine at your home. Beta, keep yourself safe. Mask जरूर पहनना है और hands को बार बार sanitize भी करना है. Okay? Now, let's start our today's class. First of all, our today's motivational quote. You are amazing just the way you are. इसका क्या मतलब है बेटा? कि आप जैसे हैं वैसे ही बहुत अच्छे हैं. किसी दूसरे को देखकर अपने आप को बदलने की कोशिश मत कीजिए. ठीक है? आप जैसा आपको भगवान जी ने बनाया है आप वैसे ही बहुत अच्छे हैं. ओके बेटा, हम लोगों ने अभी चैप्टर 2 किया था ना. ठीक है, एक बार उसको रिवाइज करते हैं चैप्टर 2 को. आर चैप्टर 2 वाज यूजेस ऑफ अ कंप्यूटर. हमने क्या किया था चैप्टर 2 में कि कंप्यूटर के क्या क्या यूजेस हैं और साथ में कंप्यूटर कौन कौन से प्लेसेस पर यूज होता है. रिवाइज करें एक बार. कंप्यूटर किस किस वर्क के लिए यूज़ होता है? लिसन टू म्यूज़िक, सॉन्ग सुनने के लिए, ड्राइंग एंड कलरिंग, ब्यूटीफुल पिक्चर्स ड्रॉ करने के लिए और उसमें कलर फिल करने के लिए, प्लेइंग गेम्स, गेम्स प्ले करने के लिए, वॉचिंग कार्टून्स, कार्टून्स देखने के लिए, टाइपिंग अ डॉक्यूमेंट, टाइप करने के लिए डॉक्यूमेंट्स को, लुकिंग फॉर इन्फॉर्मेशन, किसी भी टॉपिक के बारे में इन्फॉर्मेशन सर्च करने के लिए. कौन कौन से प्लेसेस पर कंप्यूटर यूज़ होता है? स्कूल, स्कूल में बेटा कंप्यूटर टीचर्स यूज़ करते हैं टीच करने के लिए और स्टूडेंट्स यूज़ करते हैं लर्न करने के लिए. और स्कूल ऑफिस में सभी स्टूडेंट्स का रिकॉर्ड मेंटेन किया जाता है. और होम, घर पर गेम्स प्ले करने के लिए, मूवीज देखने के लिए, होमवर्क करने के लिए और प्रोजेक्ट्स बनाने के लिए कंप्यूटर यूज़ होता है. ऑफिस में किस लिए यूज़ होता है कंप्यूटर? ठीक, ऑफिस की फाइल्स को टाइप करने के लिए और उन्हें स्टोर करने के लिए और ऑफिशियल रिपोर्ट्स प्रेजेंट करने के लिए. और कौन से प्लेसेस पर कंप्यूटर यूज़ होता है? हॉस्पिटल में मेडिकल टेस्ट करने के लिए पेशेंट्स के और रिपोर्ट्स बनाने के लिए. शॉप्स एंड मॉल्स में, शॉपिंग मॉल्स में कंप्यूटर बेटा किस लिए यूज़ होता है? बिल्स क्रिएट करने के लिए एंड प्रिंट करने के लिए. और जितना भी मटेरियल है शॉप में, जितना भी सामान है, गुड्स है शॉप में, उसका रिकॉर्ड कर रखने के लिए. नाउ अगेन रिवाइज दिस चैप्टर विद द हेल्प ऑफ एनिमेशन पार्ट. एंजॉय द एनिमेशन ऑफ दिस चैप्टर. आफ्टर दैट वी विल डू एक्सरसाइज. यूजेस ऑफ कंप्यूटर्स. हेलो, आई एम अ कंप्यूटर. आई एम अ वेरी यूजफुल मशीन. आई सॉल्व सम्स फॉर एडी. He even plays games on me when he is done with his homework. This is Addie's mother. She's a writer. She writes stories and poems on me. She also writes letters to her friends and relatives. She sends e-greetings to wish birthdays and festivals to family and friends. Hi, Robbie. Did I tell you Robbie is Addie's younger brother and my best friend? Did you hear the latest movie song? It's so nice, Robbie. No, I haven't. You haven't? Play it on me. Thanks, dear computer. I love this song. My pleasure, Robbie. This is Addie's father. He's an architect and a painter. He makes lovely drawings and paintings on me. I love him the most because he makes me look so colorful. He uses so many tools to make his sketches.
In his free time, he watches movies on me. Addy and Robbie too watch their favorite cartoons on me. Okay, so you think I only help at home? No. There are so many other places where I'm used. See, this is Addy's school. His principal is a busy man. Many years ago, when I wasn't there, he used to have so many files and papers. He was very sad. Then he brought me in his office. Now, he saves all his important work inside me. He doesn't need those paper files anymore. What fun! This is Addy's classroom. See, I'm here too. I help his teacher to teach in the class and make activities for the kids. Now, this is a supermarket. You must be thinking what I'm doing here, right? I'll introduce you to my friend Mini Computer. Hi, Mini. How are you? I am fine. But right now, I'm very busy. I have to prepare bills for so many people. Do you see this big line out here? See, I help in a supermarket too. The cashier uses me to prepare bills for the customers. I make his work so fast. Hey, computer, what are you doing here? Dad, I just came to say hello to my other computer friends. Very well. Do you want to come with me to my office? Sure, let's go. This is Addy's father's office. I have many friends here too. All my friends help the people in the office work faster and better. Let me show you some more interesting places where I work. See, this is an airport. It is a busy place. So many people come here to take flights to other cities, states, and countries. People working at the airport help the passengers to book tickets and give them information about the timings of the aeroplanes. Do you know how they remember so much? They have stored all this information inside me. So, whenever they want, they look for it in me. Wow! I also help at the railway station in a similar way. Okay, let me go back home now. My family would get worried if they don't see me. Oh, a hospital. I have many friends here. Let me quickly say hello to them. There is such a long queue here. Let me check what these people want. Sir, I need to check on my computer whether your medicines are available or not. They are, sir. You can pay at the next computer counter, sir. Did you say computers are used in hospitals too? Hospitals use computers to keep records of the patients, details of the medicines, and much more. Oh, did I tell you computers are used in banks too? To store the names and account information of all account holders. They also help in keeping record of the cash. I make everything so simple, don't I? I have reached home now. I'll catch you soon, little kids. Bye. Now, beta, आपने animation part enjoy किया ना? ठीक है? अब हम exercise part करेंगे. First question is, Tick the correct answers. यहाँ पर बेटा हर क्वेश्चन के लिए 3 ऑप्शंस गिवन हैं, but only 1 ऑप्शन करेक्ट है, तो हमें करेक्ट आंसर को टिक करना है. First one is, in which place are computers used to do medical tests? कौन से प्लेस पर कंप्यूटर जो हैं मेडिकल टेस्ट्स के लिए यूज होते हैं? शॉप पर? नो. हॉस्पिटल? स्कूल? कहाँ पर यूज होते हैं बेटा मेडिकल टेस्ट? कहाँ होते हैं? हॉस्पिटल में. बी ऑप्शन पर टिक करेंगे आप, हॉस्पिटल. Second question, in which place are
computers used for teaching and learning. कौन से प्लेस पर कंप्यूटर्स बेटा टीचिंग यानी के पढ़ाने के लिए, लर्निंग यानी सीखने के लिए यूज होते हैं? चलिए देखते हैं कौन कौन सी ऑप्शंस हैं. स्कूल, ऑफिस, हॉस्पिटल. कौन सी ऑप्शन है बेटा जहां पर कंप्यूटर टीचिंग एंड लर्निंग के लिए यूज होते हैं? स्कूल, ए ऑप्शन. स्कूल पर टिक करेंगे बेटा आप लोग. थर्ड वन इज वेयर आर कंप्यूटर्स यूज्ड फॉर कीपिंग रिकॉर्ड्स ऑफ गुड्स. गुड्स मैंने सामान. कौन से प्लेस पर कंप्यूटर्स जो हैं बेटा गुड्स का रिकॉर्ड करने के लिए यूज होते हैं? स्कूल, होम, शॉप्स एंड मॉल्स. कहाँ पर यूज होते हैं बेटा? सी ऑप्शंस. शॉप्स एंड मॉल्स में कंप्यूटर्स गुड्स का रिकॉर्ड रखने के लिए यूज होते हैं. ठीक है. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज फिल इन द ब्लैंक्स. फिल इन द ब्लैंक्स. यहाँ आपको ये ब्लैंक्स गिवन है और ये हेल्प बॉक्स गिवन है. इस हेल्प बॉक्स की हेल्प से आप ब्लैंक्स में फिल करेंगे वर्ड्स को. पहले हम हेल्प बॉक्स के वर्ड्स को रीड करें. म्यूजिक, म्यूजिक. कंप्यूटर, कंप्यूटर. कार्टून्स, कार्टून्स. Shops, shops. Now first one is a dash is a useful machine. इन सब में से कौन सी एक useful machine है? Computer, computer is a useful machine. नेक्स्ट क्या है बेटे? द कंप्यूटर्स आर यूज टू प्रिंट बिल्स इन. कंप्यूटर्स बिल्स प्रिंट करने के लिए कहाँ यूज होते हैं? शॉप्स में. वेरी गुड. यहाँ क्या राइट करेंगे आप? शॉप्स. थर्ड वन इज अ कंप्यूटर कैन बी यूज्ड टू वॉच डैश. कंप्यूटर की हेल्प से हम क्या देख सकते हैं? ढूंढो इसमें क्या देख सकते हैं? कार्टून्स. ठीक है, कार्टून्स वॉच कर सकते हैं ना हम. तो थर्ड में क्या लिखेंगे? कार्टून्स. ओके नेक्स्ट फोर्थ एंड द लास्ट. वी कैन लिसन टू डैश ऑन अ कंप्यूटर. हम कंप्यूटर पर क्या लिसन कर सकते हैं, क्या सुन सकते हैं? यस, क्या आएगा इसमें? म्यूजिक. हम म्यूजिक सुन सकते हैं कंप्यूटर की हेल्प से. समझ आ गया? वेरी गुड. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज ट्रू और फॉल्स. ठीक है, ट्रू फॉल्स. राइट टी फॉर ट्रू एंड एफ फॉर फॉल्स. जो ट्रू है उसके लिए टी लिखेंगे और फॉल्स के लिए एफ. नंबर वन, यू कैन ओनली टाइप ऑन कंप्यूटर. आप कंप्यूटर पे ओनली टाइपिंग कर सकते हो. गलत है ना? हम तो बहुत सारे वर्क कर सकते हैं, इसीलिए कंप्यूटर को स्मार्ट मशीन कहते हैं, वंडरफुल मशीन कहते हैं. तो यहाँ हम राइट करेंगे फॉल्स. सेकेंड वन इज यू
cannot search for information on a computer. आप कंप्यूटर पर इंफॉर्मेशन सर्च नहीं कर सकते, पर हमने तो यूजेस में किया है. वी कैन सर्च इंफॉर्मेशन, है ना? तो गलत कह रहे हैं ना ये, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट हुई, तो फॉल्स आएगा. एफ, फॉल्स के लिए हम क्या लिखेंगे? एफ. इन स्कूल्स कंप्यूटर्स आर यूज्ड टू मेक बिल्स. स्कूल में कंप्यूटर बिल बनाने के लिए यूज होता है. कहाँ पे होता है? आपको पता है, शॉप्स में. तो ये भी फॉल्स हुआ. तो फॉल्स के लिए क्या लिखेंगे थर्ड में? एफ. नेक्स्ट इज यू कैन ड्रॉ विद द हेल्प ऑफ अ कंप्यूटर. आप कंप्यूटर की हेल्प से ड्राइंग बना सकते हो. ये करेक्ट है. हम बना सकते हैं ना ब्यूटीफुल ड्राइंग्स कंप्यूटर की हेल्प से, है ना? तो दिस इज ट्रू. हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? टी. ओके, नाउ नेक्स्ट. नेक्स्ट क्या है? फिल इन द मिसिंग लेटर्स. यहाँ पर ना बेटा देखो, वर्ड के बीच में कुछ कुछ लेटर्स मिसिंग है, तो हमने पूरा सेंटेंस रीड करना है और उसके बाद सोचना है कि यहाँ पर क्या आएगा और उसके अकॉर्डिंग इसको फिल करना है मिसिंग लेटर्स को. अ डैश इज यूज्ड फॉर टाइपिंग अ डॉक्यूमेंट. डॉक्यूमेंट टाइप करने के लिए क्या यूज़ होता है बेटा? देखिए, डॉक्यूमेंट टाइप करने के लिए कंप्यूटर यूज़ होता है. इसे हम कैसे करेंगे? कंप्यूटर की स्पेलिंग को कंप्लीट करेंगे. सी ओ एम पी. पी के बाद क्या आता है कंप्यूटर की स्पेलिंग में? यू. टी. टी के बाद आता है ई आर. कंप्यूटर. ठीक है, कंप्यूटर. नेक्स्ट इज कंप्यूटर्स आर यूज्ड फॉर डूइंग होमवर्क एट. होमवर्क हम कहाँ पर करते हैं कंप्यूटर की हेल्प से? होम. तो यहाँ पर होम की स्पेलिंग को कंप्लीट करेंगे. एच के बाद क्या आएगा? ओ एम ई. होम. अ कंप्यूटर इज यूज्ड टू मेक मेडिकल रिकॉर्ड्स एट अ. मेडिकल रिकॉर्ड्स कहाँ पर रखते हैं कंप्यूटर की हेल्प से हम? हॉस्पिटल में. तो हॉस्पिटल की स्पेलिंग को कंप्लीट करें यहाँ पे. एच ओ एस पी आई T A L hospital. ठीक है. In next is last is in an dash computers are used to store official files. Official files को store करने के लिए computer कहाँ पर use होता है बच्चे? ऑफिस. स्पेलिंग कंप्लीट करेंगे ऑफिस की. ओ डबल एफ आई सी ई ऑफिस. ओके, नाउ योर होमवर्क इज टू डू एक्सरसाइज पार्ट ऑफ लेसन वन. अभी मैम ने आपको करवाया है ना लेसन वन का एक्सरसाइज पार्ट, तो आप इसको करेंगे. ठीक है, ओके. Thank you, beta. Have a nice day.